श्री वैश्विक टाइम्स के सभी पाठकों और श्रोताओं को श्रद्धा करते हुए दबर का नमस्कार बात हम सब की एक बार नदी को अपने पानी के प्रचंड प्रभाव पर घमंड हो गया और नदी को लगने लगा कि मुझ में इतनी ताकत है कि मैं पहाड़ मकान पेड़ पशु मानव आदि सभी को बहा कर ले जा सकती हूँ एक दिन नदी ने बड़े गर्वीले अंदाज में समुद्र से कहा कि बताओ मैं तुम्हारे लिए क्या कह रहा मकान लाऊं, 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 पशु लाओ, मानव लाओ, रक्ष लाओ, जो तुम चाहो, मैं वो ला सकती हूँ जड़ से उखाड़ कर समुद्र को समझ आ गया कि भी नदी को तो अहंकार हो गया है उसने नदी से कहा कि यदि तुम तो मेरे लिए कुछ लाना चाहती हो तो थोड़ी सी घास उखाड़ कर ले आना नदी ने कहा बस इतनी सी बात अभी लेकर आती हूँ नदी ने अपने जल का पूरा जोर लगा दिया घास नहीं उखड़ी नदी ने कई बार जोर लगाया लेकिन असफलता ही हाथ लगी आखिर नदी हार कर समुद्र के पास पहुंची और बोली कि मैं वृक्ष मकान पहाड़ आदि तो खाड़ कर ला सकती हूं, मगर जब घास उखाड़ने के लिए जोर लगाती हूँ तो वह नीचे की ओर झुक जाती है और मैं खाली हाथ ऊपर से गुजर जाती हूँ समुद्र ने नदी की बात पूरे ध्यान से सुनी और मुस्कुराते हुए बोला कि जो पहाड़ वृक्ष जैसे कठोर होते हैं वे आसानी से उखड़ जाते हैं किंतु घास जैसी विनम्रता, जिसने सीख ली हो, उसे प्रचंड आंधी, तूफान, प्रचंड वेग भी नहीं उखाड़ सकता जीवन में खुशी का अर्थ लड़ाइया लड़ना नहीं बल्कि उनसे बचना है कुशलता पूर्वक पीछे भी हटना है आप में एक जीत है क्योंकि अभिमान फरिश्तों को शैतान बना देती है और विनम्रता साधारण व्यक्ति को भी फरिश्ता बना सकती है। बीच की यात्रा वृक्ष तक नदी की यात्रा सागर तक और मनुष्य की यात्रा परमात्मा तक संसार में जो कुछ भी हो रहा है यह सब ईश्वरीय विधान है और हम और आप केवल निमित्त मात्र है इसलिए कभी भी ये भ्रम न पाले कि मैं न होती तो क्या होता आजकल देख रही हूं कि हर व्यक्ति को अपने आप पर घमंड कि यार मैं ये कर सकती हूं। हर महिला को कि आई एम मेंबर मैं कमाती हूं मैं ये करती हूं मैं वो करती हूँ इन सब का भ्रम इन सब का घमंड छोड़कर परिवार के बनिए परिवार का साथ दीजिए परिवार अगर आपके साथ है तो दुनिया की कोई भी ताकत आपको आगे बढ़ने से नहीं रोक सकती हमारा कॉन्ट्रीब्यूशन क्या है परिवार में और हमारे लोगों के साथ उस तभी आपको असली जीवन का मजा आएगा आप सभी अपना और अपनों का ध्यान रखिए जय श्री कृष्ण जय महेश